बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम जावेद इकबाल हर्बल इस चैनल की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले दरूद पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे मैं भी पढ़ता हूँ, आप भी पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अला जमीइल मोमिनीन वल मोमिनाति वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। आज जिस मौजू के ऊपर हमने गुफ्तगू करनी है वो है नज़ला ज़ुकाम के हवाले से, यानी नज़ला ज़ुकाम की वजह से नाक का बंद हो जाना। अमूमी तौर पे नज़ला ज़ुकाम गर्मियों में भी लग जाता है, लेकिन सर्दियों के मौसम के साथ इसको ज़्यादा खसूसियत है, क्योंकि जो ही बच्चे हैं या बूढ़े हैं या जवान हैं या खातीन हैं, वो थोड़ा सा भी जिस्म जब गर्म सर्द होता है या थोड़ा सा कोई ये क्या है गर्म चीज़ खा के ऊपर ठंडी चीज़ खा लेते हैं, या ठंडी चीज़ खा के गर्म चीज़ खा लेते हैं, या ये कह लें कि गर्म कमरे से फौरी तौर पर बाहर निकलते हैं, ठंडी हवा लगती है, तो ये नज़ला ज़ुकाम की कैफियत शुरू हो जाती है। या कई जो बच्चे स्कूल जाते हैं, स्कूल जाने में मोटरसाइकिल का इस्तेमाल होता है या गाड़ियों का इस्तेमाल करते हैं, तो लाज़मी बात है जब वो ठंडी हवा उनको लगती है तो नज़ला ज़ुकाम का वो शिकार हो जाते हैं। और नज़ला ज़ुकाम के बारे में तो पहले भी मेरी एक वीडियो बल्कि मौजूद है, और बेहतरीन वो वीडियो है, और उसके अंदर जो अज्जा मैंने बताए हैं वो भी बड़े ही बेहतरीन है। तो आज जो नाक के बंद होने के हवाले से अमूमी तौर पे ये छोटे बच्चे जो होते हैं उनकी नाक बंद हो जाती है, या बड़े हैं उनकी नाक बंद हो जाती है, या नौजवानों की नाक बंद हो जाती है। तो इसमें तकरीबन इलामात असबाब तो उसी जैसे हैं जैसे कि नज़ला ज़ुकाम आगाज़ में शुरू होता है, पहले पानी की तरह नज़ला ज़ुकाम आ रहा होता है, छींकें लगी होती हैं, जिस्म के अंदर हल्का टेम्परेचर भी महसूस होता है, यानी बुखार हल्की कैफियत में मौजूद होता है। तो लेकिन ये 2-4 दिन के बाद क्या होता है कि नाक जो है जब रुतूबत थोड़ी खुश्क होती है तो नाक जो है बंद होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से सांस लेने में भी दुश्वारी होती है। तो इसमें इलामात के हवाले से तो जैसे कि मैंने आपको उस पुरानी वीडियो के अंदर भी ये बातें मौजूद हैं, आप वो भी मेरी वीडियो मुलाजा कर सकते हैं। तो इलामात के अंदर यही चीज़ है कि जब अमूमी तौर पे आदमी जो है या बच्चे जो हैं वो नाक के ज़रिए सांस लेते हैं, लेकिन होता क्या है जब ये नज़ला ज़ुकाम लगता है, थोड़ी रतूबत खुश्क हो जाती है, तो नाक के नथने जो है बंद हो जाते हैं, यानी मुंह के ज़रिए वो सांस ले रहा होता है। ये इसकी तो एक इब्तदाई इलामत भी है, और अमूमी तौर पर लोग जानते भी हैं कि इस बंदे का या इस बच्चे का नाक बंद है। और इसमें जो आज मैं एक बेहतरीन नुस्खा जो बताने लगा हूँ, लेकिन उससे पहले आपने अपनी ग़िज़ा की तरफ मुकम्मल तवज्जो देनी है कि ये तली हुई चीज़ें, पकौड़े, समोसे या इस टाइप की जो चीज़ें हैं उनसे आपने इग्नोर करना है। इसके अलावा पराठा वगैरह जो है वो भी कुछ दिनों के लिए आप छोड़ दें। अगर छोटे बच्चे हैं तो उनके जो दूध पीने वाले हैं तो उनको आपने क्या करना है कि दूध के अंदर थोड़ी सी दारचीनी और थोड़ी सी मिकदार में अदरक, ये आपने डाल के इसको बॉयल करके वो दूध आपने उस बच्चे छोटे को पिलाना है। और इंशाल्लाह इसके ज़रिए से क्या होगा कि वो दूध जो है वो जो कह लें कि नज़ला ज़ुकाम की कैफियत पैदा करता है या ठंड लगाता है, तो उसमें ये जब आप दारचीनी या अदरक आप उसके अंदर डालेंगे तो उसकी एक तो बादी भी खत्म हो जाएगी, दूसरे नंबर पे वो जो है वो जो उसकी ठंडी कैफियत है वो भी इंशाल्लाह नॉर्मल हो जाएगी, और नज़ला ज़ुकाम वाले बच्चे को जो है ये मुफीद साबित होगा। तो इसमें जो बड़े अफराद के लिए या बल्कि ये छोटे बच्चों को भी आप दे सकते हैं, ये नुस्खा बड़ा ही बेहतरीन है। तो इसमें आपने करना क्या है कि सबसे पहले नंबर पे आपने लेनी है उस्तोखोदूस। ये एक जड़ी बूटी होती है, फूलनुमा, ये कह लें कि आपने उस्तोखोदूस लेनी है तकरीबन 5 ग्राम। इसके अलावा अदरक जो आप सब्जी के अंदर इस्तेमाल करते हैं वो अदरक आपने 5 ग्राम की मिकदार में लेनी है। और इसके अलावा तीसरे नंबर पे आपने लेना है मुनक्का। मुनक्के के भी आपने 5 दाने लेने हैं। अब इन तीनों चीज़ों को आपने करना क्या है कि 2 प्याली पानी डाल के आपने इसको यानी ये 1 प्याली की मिकदार मैंने आपको बताई है, तो ये 2 प्याली पानी डाल के आपने इसको अच्छी तरह बॉयल करना है। जब ये 2-3 उबाल आ जाए, यानी ये कह लें कि 1 प्याली या सवा प्याली बकाया बच गई है, तो आप हस्बे जाकर इसमें गुड़ मिला सकते हैं। गुड़ आप चीनी के बजाय आप इसमें गुड़ शामिल करें। जब आप गुड़ शामिल करेंगे तो उसकी अफादियत बढ़ जाएगी, और बेहतरीन ये कह लें कि वो नज़ला ज़ुकाम में जो नाक बंद हो जाता है उसमें बेहतरीन वो फौरी तौर पर नाक को खोल भी देगा। बल्कि आप ये करें कि उसकी थोड़ी सी भाप भी लें। जब आप भाप लेंगे
یا چھوٹا بچہ ہے اس کو تھوڑی بھاپ آپ دیں انہی چیزوں کی، تو انشاءاللہ اس کی ناک بند جو ہے وہ بھی کھل جائے گی۔ اس کے علاوہ یہ بڑے افراد جو ہیں وہ ایک پیالی، جس طرح چائے پیتے ہیں اس طرح چائے کی طرح آپ یہ پیالی نوش فرما لیں۔ جو چھوٹے بچے ہیں، یہ کہہ لیں کہ 6 مہینے کا، سال کا، ان کو آپ نے ایک چمچ یا آدھی چمچ آپ نے استعمال کروانی ہے، اور انشاءاللہ یہ چند دن کے استعمال سے انشاءاللہ نزلہ زکام بھی ٹھیک ہو جائے گا، اور جو ناک بند ہو چکی ہے وہ بھی انشاءاللہ کھل جائے گی۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔